मौका कि साढ़े हल्के विधायक कुलदीप सिंह बैर चेयरमैन लगाया गया और कैबिनेट रैंक दिता गया। असी सरकार का चन्नी जी का और साढ़े प्रधान जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने साढ़े हल्के नुमाइंदगी दी। पिंडां दे विच सरपंचां दे कोले पंचायतां दे कोले पैसे आ जाणे आ मेंटेनेंस वास्ते कि जिहड़ा स्टाफ उत्थे पंप ऑपरेटर रखे आ जां जिहड़ा भी कोई खर्चा हुंदा किसी साढ़े भैन भरा नूं सारिआं वास्ते कोई पानी का बिल नहीं देना पएगा। 25,000 ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਪੰਚਾਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਪੈਸੇ ਆ ਜਾਣੇ ਆ ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਫ ਉੱਥੇ ਪੰਪ ਆਪਰੇਟਰ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਪਏਗਾ। 25,000 ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਕਰਜ਼ਾ ਸੀ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦਾ ਉਹ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ 520 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਲਿਤ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਕਿਸੇ ਦਾ 15,000 ਕਿਸੇ ਦਾ 20,000 ਉਹ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਮੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ। ਇੰਨੀਆਂ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਨੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਤਾਂ ਸੌਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬੜਾ ਜਨੂੰਨੀ ਹਾਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜਨੂੰਨੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਰਕਆਊਟ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਉਹ ਮੁੱਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਚਲੋ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਤਾਂ ਬੇਸ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਕੁ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਹਾਸ਼ੀਏ 'ਤੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹੋਏ ਆ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਅਕਸੈਪਟੇਬਿਲਟੀ ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ, ਦੱਸਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ। ਆਹ ਜਿਹੜੇ 15 ਦਾ ਘਟਨਾ ਕ੍ਰਮ ਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣੇ। 5 ਜੂਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 17 ਸਪਤੰਬਰ ਤੱਕ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਰਾਗ ਲਾਪੇ ਜੋ ਕਿਤੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਦੱਸਣ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ, ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਆ, ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਅਕਸਰ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਹੂਗਾ ਕਿ ਜੀ ਅਸੀਂ ਜੀ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਕਰਤਾ, ਬੀਜੇਪੀ ਨਾਲੋਂ ਨਾਤਾ ਤੋੜਿਆ, ਮਨਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਰਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰਤਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦਾ, ਇਹ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਹੈ? ਨੋ ਨੋ ਨੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ, ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਹੋਂਦ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ। ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਕੀ ਆਸਾਨ ਹੈ, ਨਾ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਛੱਡ ਦੇ ਨਾ ਯੂ ਟਰਨ ਲੈਂਦੇ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਕਿ ਚਲੋ ਕਿਸਾਨੀ ਵਾਸਤੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਇਹ ਆਪਣੀ ਹੋਂਦ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਆਏ, ਆਏ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ ਕਿਸਾਨੀ ਹੱਕ ਵਿੱਚ। ਦੇਖੋ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਘਟਨਾ ਕਰਨਾ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਨਾ ਗੱਲ ਕਰੀਏ। ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੀ ਸਟੋਰੀ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਹੋਇਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਆਪਾਂ ਜਨ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਲਾਇਆ ਹੈ ਸਾਡੀ ਹਾਈ ਕਮਾਂਡ ਨੇ, ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਆਹ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਆਹ ਲਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕਰਤਾ ਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਲਿਸਟ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਵਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਪੁੱਛੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਰਦਾਰ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ 'ਤੇ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੋਏ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆ ਸਾਡਾ। ਕਹਿੰਜੀ
100% रिपीट करांगे, 100%। ये लोगों का फैसला है, पार्टी का नहीं, ये लोगों का फैसला है। देखो ये जिंदगी का जिहड़ा साइकल, देखो 100% साढ़े सरदार नवजोत सिंह सिद्धू साढ़े प्रधान ने, सरदार चरणजीत सिंह चन्नी साढ़े चीफ मिनिस्टर ने, सारी दुनिया नूं पता है प्रधान का की काम है ते चीफ मिनिस्टर का की काम है, तुहानूं सारयां नूं सामने आ जाना। देखो ये फतवा लोगों ने देना, ये फतवा लोगों ने देना, देखो कांग्रेस का एक कल्चर है वो तुहानूं भी सारयां नूं पता है, हाई कमांड डिसीजन लैंदी है, लेकिन अगर सरदार चरणजीत सिंह चन्नी नूं हाई कमांड ने चीफ मिनिस्टर बनाया, कुछ सोच के ही बनाया ना, 100% होएगा, क्यों नहीं होएगा। देखो ये लोगों का फैसला, हाई कमांड जदों डिसीजन लेगी लेगी। मैं अज तुहानूं किदां कह सकदा कि जी हाई कमांड का अज का फैसला तुहाडे सारे दे सामने है, लोगों ने फतवा देना कि की होना की नहीं होना, ये डेमोक्रेसी है। देखो देखो मैनू बड़ी खुशी है, हर एक इंसान नू हिंदुस्तान दे कॉन्स्टिट्यूशन दे मुताबिक पार्टी बनाउण दा हक है, चाहे वह कैप्टन साहब बनाउण, चाहे ए बी सी डी कोई बनावे, बना सकते हैं पार्टी, अच्छी गल है, चंगी गल है। उन्होंने किनू नाल लैना, कहड़ियां कहड़ियां अलायंसिस नहीं होंदे, यूपीए सी एनडीए, किन्नियां पार्टियां एनडीए च ने, किन्नियां पार्टियां यूपीए च ने। देखो मैं फिर बार बार कहना, ये फैसला तो लोगों ने करना, जो मर्जी कर लो, बिल्कुल कांग्रेस को कोई नुकसान नहीं होगा, मैं तुम्हें बड़े दावे नाल कहना। बिल्कुल कोई ऐसी गल नहीं है, देखो हर बंदे की एक अपनी इंडिविजुअलिटी है। कल मैं सरदार नवजोत सिंह सिद्धू नूं मिल के आया पंजाब भवन दे विच बैठ के, वो अपना पार्टी का काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, डिफरेंस है, हाँ डिफरेंस ऑफ ओपीनियन हर कदे हुंदे, हर नहीं नहीं इस तरह नहीं होंगे, ऑर्गेनाइजेशन बन रही है, ऑर्गेनाइजेशन दफ्तर च बैठ के बननी है, नवी ऑर्गेनाइजेशन बहुत जल्द अनाउंस हो रही है, उसके वास्ते काम तो करना ही है। दस साल जिहड़ा श्रोमणी अकाली दल का रूल से किनू नहीं पता, 2007-17 तक भुल गए आप सारे, आ बैठे ने तुसी बैठे हो, तुहाडे कैमरिया च 10 साल का रूल भी बनता है, तो आ पौने 5 साल च जो श्रोमणी अकाली दल आम आदमी पार्टी की जो भूमिका रही वह भी तुहानू पता है, ये की गल्लां झुठला दोगे तुसी, इन्हां गल्लां नू कोई नहीं झुठला सकता। कुलदीप वैद नू जदों सवाल पूछा गया कि आउंदियां विधानसभा चोणां च मुख्यमंत्री दा चेहरा कौन होणगे, तां उन्होंने कहा कि इस गल विच कोई दो राय नहीं कि लोकां दी पसंद चरणजीत सिंह चन्नी बन रहे ने, इस करके आउंदियां विधानसभा चोणां च मुख्यमंत्री दा चेहरा उही होणगे। उन्होंने कहा कि बाकी हाईकमान ही फैसला करदी है, पर 100% चन्नी ही मुख्यमंत्री दा चेहरा होणगे। मैं तहे दिल शुक्र गुजार हाँ साडी कांग्रेस हाईकमान दा, श्रीमती सोनिया गांधी जी का, श्रीमती प्रियंका गांधी जी का, श्री राहुल गांधी जी का, साढ़े सीएम साहब चरणजीत चन्नी जी का, साढ़े पीपीसी के प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू जी का, जिन्होंने मेरे पिता जी की काबिलियत वेख्या, उन्होंने जिहड़ी उन्होंने ब्यूरोक्रेसी रही 28 साल की, जिहड़ी उन्हें प्रशासन च नौकरी की, उन्होंने उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए तो हरेक प्लेटफॉर्म से पार्टी के बकायदा स्पोक्सपर्सन बन के पार्टी दी हितां दी गल्लां करदे रहे, सो उस चीज़ नूं मद्देनज़र रखते हुए साडे ऑनरेबल सीएम साहब चन्नी जी ने उहदे नाल नवाजिया चेयर बतौर चेयरपर्सन वेयर हाउसिंग कारपोरेशन दा नाल कैबिनेट रैंक दा अहुदा भी दिता। मैं तहे दिलों शुक्रगुजार करदा, तो खास करके गिल हल्के दे साडे जिन्ने भी वोटर ने, साडे पंच सरपंच, साडे जिला परिषद मैंबर, साडे ब्लॉक समिति मैंबर, जिन्हां दी वजह नाल असीं अज इत्थे खड़े हाँ,
उन्हां दा भी तहे दिलों शुक्र गुजार करदा। उन्हां दी मेहनत सदके साडी टीम बड़ी वधिया तैयार हुई है। जिस तनदेही नाल असीं गिल हल्के दा असीं विकास कीता, उसे तनदेही नाल जिहड़ा साडे सीएम साहब ने एमएलए साहब ने मेरे पिता जी नूं अहुदा संभालिया, असीं उसे तनदेही नाल उस अहुदे वास्ते वी असीं काम करांगे ते वेयर हाउसिंग कारपोरेशन नूं हरेक तरक्की वाले पासे लैके जावांगे। हाँ जी, 2022 के इलेक्शन बड़िया वधिया तरीके तैयारी चल रही है। कल नवजोत सिद्धू जी बैठे थे साडे पीपीसी के प्रधान पंजाब भवन, सारे बैठे से सारी हाईकमांड बैठी थी, बकायदा लिस्ट तैयार हो रही सीगियां, उस चीज़ से वर्कआउट हो रहा है। जिहड़ी जिहड़ियां चीज़ां ते अनाउंसमेंट्स करन वाले सीगे साडे ऑनरेबल सीएम साहब ने कीते हुए ने, खास करके जिहड़े 2 किलो वॉट तक के जिहड़े बिजली के बिल माफ किए ने, पानी के बिल माफ किए ने, अनेक अनाउंसमेंट्स कीतियां ने, उन्होंने अणथक मेहनत कर रहे हैं। एक जिहड़ा पब्लिक सीएम जिहड़ा हुंदा या लोगों का जिहड़ा चीफ मिनिस्टर हुंदा, लोगों जो मुख्यमंत्री होता, वो सही मायने हूँ आया है। सवेरे 7 बजे तो लैके रात के 1 बजे 2 बजे मीटिंगा चल दिया रहिंदियां, जिहड़े फैसले लैण वाले ने, क्योंकि समा बहुत थोड़ा आ। तो बड़ी ही वधिया कारगुजारी चल रही है कि ते आम जनता के बड़ा ही वधिया मैसेज गया, जिदा का सीएम उन्होंने चाहिए सीगा बिल्कुल सीएम उदा का मिलिया। साडी हाई कमांड का मैं शुक्रगुजार करना चाहूँगा, साडे चन्नी जी ने बतौर सीएम नवाजिया, तो इस तरह असी पंजाब के हकों के लिए सचा दे सच लड़ाई हकों के सच लिए असी लड़ते रहेंगे। तो जिहड़े आने वाले समय के होर भी काफ़ी अहम फैसले साडी पार्टी करन जा रही है, साडी पंजाब सरकार करन जा रही है। सो एक बार फिर तो सारे ही निवासियों का मैं शुक्रगुजार करना चाहूँगा। वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी। साडा हलका गिल अज बड़ा साढ़े लिए खुशियां भरिया मौका कि साढ़े हल्के विधायक कुलदीप सिंह बैद नूं चेयरमैन लगाया गया और नाल कैबिनेट रैंक दिता गया। असी सरकार दा, चन्नी जी दा और साढ़े प्रधान जी दा बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने साढ़े हल्के नुमाइंदगी दिती, चाहे लेट ही मिली तो मिली तो वधिया मिली। और सारी सरकार दा ते सारी पार्टी दा उपर हाई कमांड दा भी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं भी इस तरह सारिया नूं नवाजते रहेंगे तो अगली सरकार भी साड़ी आने वाली साड़ी है। सर, 2022 इलेक्शन किस तरह देखते हो? देखना की है जी, साढ़े मुख्यमंत्री साहब इन्ना काम कर रहे हैं, ना वो चोरा ना लटेरा, लटेरे चोरों को लोगों ने देख लिया, 100% बनूगी, कोई रोक ही नहीं सकता। पहले पहल के तहत काम किए जाएंगे, पहले भी हो रहे हैं, हुण थोड़े सामने आ। जिहड़े तां कहिंदे सी असीं 300 यूनिट देवांगे, इन्हां ने दे भी दित्ती, तो 200 माफ़ भी करती, पैसे भी माफ़ करते, लोगों के बिल भी माफ़ करते। एड्डी दिल तो रही कौन दिखाऊगा जिन्नी चन्नी जी दिखा रहे हैं, किवें नहीं सरकार आऊगी। लोगों को यह कहने भी जिहड़ा काम करता, जिहदा काम देख रहे हो, चंगा काम करता, चोर नहीं लटेरा नहीं, उन्हूं अगे लियो, जो भी चन्नी जी लिया हूँ। लुधियाना तो कैमरामैन विकास के नाल राजेश मेहरा की रिपोर्ट, सिटी होम न्यूज़।